नमस्कार दोस्तों, मैं AR आज़ाद आपके लिए कुछ चुनिंदा कविता लेकर सामने हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप इस प्रेम कविता के जायके से, इस प्रेम कविता की कशिश से आप बनते चले जाएंगे और एक के बाद एक प्रेम कविता को सुनते जाएंगे, गुनते जाएंगे और इस कविताओं का पूरा लुत्फ़ उठाएंगे, आनंद उठाएंगे। पहली कविता है अंदाज़, दूसरी कविता है तुम कहो न, तीसरी कविता है प्रगति मैदान, चौथी कविता है दिल और पांचवी कविता है ये वक्त नहीं है, छठी कविता है ज़िंदगी की डायरी और सातवीं कविता है तुम्हारा अक्स, आठवीं कविता है तुम आ जाओ और नौवीं कविता है तुझे चाहूँ कि न चाहूँ। अब हम इन सारी कविताओं को का रसोस्वादन एक एक करके करा रहा हूँ। तुम कहो न, तुम कहो न, चाहते हैं तुम्हें हम ऐसे जैसे दिल दिल को। तुम कहो न, चाहते हैं तुम्हें हम ऐसे जैसे मुसाफिर मंजिल को। तुम कहो न, चाहते हैं तुम्हें हम ऐसे जैसे प्यासा कुआं को। तुम कहो न, चाहते हैं तुम्हें हम ऐसे जैसे आग धुआं को। तुम कहो न, चाहते हैं तुम्हें हम ऐसे जैसे श्री फरहाद को। तुम कहो न, चाहते हैं तुम्हें हम ऐसे जैसे खेत खाद को। तुम कहो न, चाहते हैं तुम्हें हम ऐसे जैसे शाहजहां मुमताज को। तुम कहो न, चाहते हैं तुम्हें हम ऐसे जैसे प्यासा कुआं को। तुम कहो न, चाहते हैं तुम्हें हम ऐसे जैसे आग धुआं को। तुम कहो न, चाहते हैं तुम्हें हम ऐसे जैसे बंधन रिवाज को। तुम कहो न, चाहते हैं तुम्हें हम ऐसे जैसे परिंदा आसमान को। तुम कहो न, चाहते हैं तुम्हें हम ऐसे जैसे ऋषि अंतर्ध्यान को। तुम कहो न, चाहते हैं तुम्हें हम ऐसे जैसे अपने हिंदुस्तान को। तुम कहो न, चाहते हैं तुम्हें हम ऐसे जैसे तलवार म्यान को। तुम कहो न, चाहते हैं तुम्हें हम ऐसे जैसे हव्वा आदम को। तुम कहो न, चाहते हैं तुम्हें हम ऐसे जैसे शजर शबनम को। तुम कहो न, चाहते हैं तुम्हें हम ऐसे जैसे धरती गगन को। तुम कहो न, चाहते हैं तुम्हें हम ऐसे जैसे माली चमन को। तुम कहो न, चाहते हैं तुम्हें हम ऐसे जैसे खुशबू फूल को। तुम कहो न, चाहते हैं तुम्हें हम ऐसे जैसे शहंशाह उसूल को। तुम कहो न, चाहते हैं तुम्हें हम ऐसे जैसे किसान खलियान को। तुम कहो न, चाहते हैं तुम्हें हम ऐसे जैसे दुनिया विज्ञान को। तुम कहो न, चाहते हैं तुम्हें हम ऐसे जैसे दिल दिल को। तुम कहो न, चाहते हैं तुम्हें हम ऐसे जैसे दिल दिल को। दूसरी कविता है अंदाज़। निकलती वो धूप की तरह है और उसकी मुस्कान की जगमगाहट सितारों की तरह है। ज़मीन की अप्सराओं में इकलौती चांद की तरह है। वह विचलित होती नहीं कभी, विश्वास की धुरी पर टिकी है वह ठीक ज़मीन की तरह। किसी पर मुग्ध हो तो सावन की घटा की तरह बरसती है, आक्रोश में आ जाए तो बादल की तरह गरजती है। किसी को मान बैठे दुश्मन तो तलवार की तरह लपकती है। बिखरना चाहे खुशबू तो गुलाब बन जाती है, जो कोई खाता उसे खार वो कांटा बनकर चुभो देती है। दिल कोई दे बैठे तो वह फल से भरी डालियों की मानिंद झुक जाती है उसकी ओर। खूबसूरती में जन्नत की अप्सरा और बोली में कोयल और पपीहे की मिठास वो बहती है। आगे नदी के बहाव की तरह वो मचलती है, समुद्र की ज्वार भाटा की तरह वो इठलाती है। इमरती सी और करनी हो किसी की अनसुनी तो जिलेबी बन जाती है। दुख की कोई बेला अगर दस्तक दे तो वो खामोश हो जाती है रुकी हवा की तरह, और जब खुशियाँ दस्तक दे तो वो बजने लगती है पायल की तरह। उसमें एक कशिश है वो बांध लेती है आकर्षण में चुंबक की तरह। प्यार की धुन पर उसके होठ लपलपाते हैं।
वो लेट जाए छत पे तो शाम ढलते चांदनी बन जाती है, और उठ जाए सवेरे तो जेठ की दोपहरी वाली धूप। उसके मिजाज में नमी है पंखुड़ियों की तरह, वह जम जाए तो बर्फ बन जाती है, किसी के लिए ठंडा किसी के लिए गर्म तासीर के साथ। वो रिश्तों की आबो हवा में दूध और मिश्री की तरह घुल जाती है। मिलना उसका भी एक नसीब है, मिलती है वो शोहरत की तरह, और दिल में जगती भी है तो शताइश की तरह। उसके दीदार से शुरू होता है इबादत का लम्हा, उसके दीदार से शुरू होता है इबादत का लम्हा। कुछ लोग उसे रमज़ान का चांद कहते, और कुछ लोग ईद की खुशियाँ। बोले तो ज़ुबान से शहद टपकता है, न बोले तो एक अनोखी सी खामोशियाँ, न मालूम तूफ़ान के आने का खौफ, किसी अनहोनी का डर, एक विभिन्न किस्म का भय, एक अजीब किस्म का सन्नाटा। माहौल में एक अजीब तरफ उसका बिछड़ना बन जाती है क़यामत की निशानी। ये उसकी है अपनी ज़िंदगी, लेकिन उसमें समाया है हमारी पूरी ज़िंदगानी, उसमें समाया है हमारी पूरी ज़िंदगानी। प्रगति मैदान वो दबे पाँव से आई और कागज़ पर उतरती चली गई। उंगलियां जो थिरकी तो नज़्म बन गए, हाथों को हिलाया तो अफसाने, पायल को बजाया तो गीत, और कमर को थोड़ी हरारत दी तो राग मल्हार। नज़र को उठाया जो ज़रा तो धुन बन गए, सांसों को गहराई दी तो सितार बादन के स्वर उभरे, आंचल को लहराया तो गज़ल बन गए। थोड़ी सी दिखाई चंचलता तो मधुर संगीत बने, थोड़ी सी दिखाई चंचलता तो मधुर संगीत बने। लगाई आवाज़ तो नोबल बन गए, मुड़कर देखा तो किताबों के संसार बन गए। लगाई आवाज़ तो नोबल बन गए, मुड़कर देखा तो किताबों के संसार बन गए। उसकी आहट से भीड़ लग गई, उसने पलक झपके तो एक खुशनुमा किताबों की महफिल सज गई। वो एक पुस्तक मेले की तरह थी, जिसे किसी ने देखा किसी ने नहीं देखा। वो एक पुस्तक मेले की तरह थी, जिसे किसी ने देखा किसी ने नहीं देखा। लोग कहते हैं अक्सर, वो न होती तो किताब न होती, वो न होती तो प्रगति मैदान न होता, और वो न होती तो शायद पुस्तक मेले भी न होते। दिल सितार बादन की तरह गूंजता है दिल में, दिल समझता है दिल की कैफियत को। दिल न होता तो फिर दर्द कौन समझता। दिल एहसास जगाता है, अरमान सजाता है, आरज़ू की आबरू बचाता है। दिल बाजार की जीनत कभी नहीं बन सका, इसलिए कि उसने कभी बिकना गवारा नहीं किया। उसे मालूम है बाजार की हैसियत, उसे मालूम है बाजार की हैसियत और अपनी कीमत, इसलिए किसी कीमत पर भी वो बिकने को तैयार नहीं। हाँ, दिल के ख़रीदार बाज़ार की रौनक हैं, लेकिन दिल बाज़ार से दूर अपनी खुशबू बिखेरता रहता है। दिल का अपना मकसद और मंजिल होता है। उसी राह पे हमवार होकर पगडंडियों के सहारे मोहब्बत के दायरे में अपनी ज़िंदगी के संग ख्वाहिशों का कोना कोना छानता रहता है। दिल की बेबसी में भी एक खुशी होती है, एक खुशबू होती है, जो जहाँ को मोहब्बत के रंग में बांधते हुए अपनेपन की डोर में लपेट लेती है। दिल की बेबसी में भी एक खुशी होती है, एक खुशबू होती है, जो जहाँ को मोहब्बत के रंग में बांधते हुए अपनेपन की डोर में लपेट लेती है। दिल इंसान को इंसान बनाए रखता है, दिल इंसान को इंसान बनाए रखता है। इसका प्रभावी रासायनिक प्रक्रिया करते हुए दो दिलों को पास लाकर खड़ा कर देता है। जहां पहले हम मिलते हैं, फिर विचार मिलता है, और एक नया सिलसिला शुरू होता है मिलने का और मिलते रहने की ख्वाहिशों का। दिल ख्वाहिश जगाता है और उस अरमानों को फलीभूत करने के लिए अपनेपन का एहसास ऐसे भर देता है मानो तुम बिन कुछ भी नहीं। दिल नाजुक होकर भी अनंत शक्तिशाली होता है। वह ज़िद की प्रकाष्ठा को पार करते हुए उनके लिए भी अपना सब कुछ न्यौछावर कर देता है, जिसे पल भर पहले तक वो जानता नहीं। दिल इनायत और अपनेपन का एक ऐसा संगम है जहाँ दो हसरतें ऐसे मिलती हैं जैसे दो नदियों को आपस में मिला दिया गया हो। दिल प्रेम की कहानी नहीं घटता, चोटिल होने पर एक तूफान भी घटता है, जिसकी जद में जो आया वो गया। दिल मोहब्बत का एक स्रोत है, जहाँ से कभी कभार नाराज़गी भी टपकती रहती है। दिल से निकले बोल शहद से ज़्यादा मीठे होते हैं, इसलिए इसमें मोहब्बत की तासीर मिस्री का असर लिए होती है।
दिल राजा होता है उसके लिए खूबसूरत जहां ज़िंदगी की सबसे खूबसूरत इबारत होती है, जो कभी चट्टानों पर, कभी रेत में और कभी दीवारों पर टंकित और अंकित नज़र आती है। दिल मासूमियत की मिसाल है जो हर बार भोलेपन का एहसास कराते हुए समाज को प्यार की डोर में गूंथने का अथक प्रयास करता है। दिल नाजुक होकर भी बड़े बड़े फैसले को अंजाम दे देता है, युद्ध को टाल देता है, दो रिश्तों को जोड़ देता है। दिल माफ़ करने का कारखाना है, जहन की गंदगी बिना कुछ कहे खुद साफ करता है। दिल जिस्म की जान है, आत्मा का परहन और इंसानियत का एक तोहफा, जिससे नसीब हो जाए वो पाकर तर जाए। साफ हो तो सबसे बड़ी नेमत। दिल जिसका साफ होता है वही दुनिया को माफ़ कर सकता है। माफ़ करने वाला महान कहलाता है, इसलिए तो माफ़ कर देना सबकी क़ुव्वत और बश में नहीं। दिल अपना ऐसा बने जो खुद को माफ़ करे या ना करे, लेकिन औरों को माफ़ करे। हम ऐसे ही दिल वाले बने। दिल अपना ऐसा बने जो खुद को माफ़ करे या ना करे, लेकिन औरों को माफ़ कर दे। हम ऐसे ही दिल वाले बने। तुम आ जाओ कभी हर्फ बनकर, कभी अक्षर बनकर, कभी वाक्य बनकर, किताब बनकर, कभी सबक बनकर, या फिर कोई सबब बनकर तुम आ जाओ। तुम छा जाओ घटा बनकर, तुम दिख जाओ सूरज बनकर। तुम छा जाओ घटा बनकर, तुम दिख जाओ सूरज बनकर, तुम निकल आओ सितारे बनकर, कभी चांद बनकर। तुम छा जाओ घटा बनकर, तुम दिख जाओ सूरज बनकर, तुम निकल जाओ सितारे बनकर, कभी चांद बनकर। गर मिलना चाहो पोशीदा पोशीदा तो आसपास रहो हवन बनकर। मैं तुझे भले न देख सकूं लेकिन महसूस करता रहूं हमेशा हमेशा अपने आसपास। तुम आ जाओ कभी हर्फ बनकर, अक्षर बनकर, कभी वाक्य बनकर, किताब बनकर, कभी सबक बनकर, या फिर कभी कोई सबब बनकर। मैं तुझे भले न देख सकूं लेकिन महसूस करता रहूं हमेशा हमेशा अपने आसपास। तुम्हारा अक्स। रात तन्हा तन्हा खरामा खरामा अपनी मंजिल की तरफ बढ़ती जाती है। रात तन्हा तन्हा खरामा खरामा अपनी मंजिल की तरफ बढ़ती जाती है। एक उम्र की तरह रात जब कभी परछाई की तरह लंबी हो जाती है, उस सलेटी रात में तुम्हारा अक्स चांद की तरह दिखता है। रात तन्हा तन्हा खरामा खरामा अपनी मंजिल की तरफ बढ़ती जाती है। एक उम्र की तरह रात जब कभी परछाई की तरह लंबी हो जाती है, उस सलेटी रात में तुम्हारा अक्स चांद की तरह दिखता है। जी करता है बतियानों को, मन की आरज़ू कहती है सुनो तो कुछ देर ठहर जाओ, रात अभी बाकी है ठीक मेरी हसरत की तरह। रात भी बालू की तरह हाथ से फिसलती जाती है। रात भी बालू की तरह हाथ से फिसलती जाती है और ख्वाहिशें भी। रात भी बालू की तरह हाथ से फिसलती जाती है और ख्वाहिशें भी तमन्नाओं की डोर पकड़कर उमंग की दहलीज से होते हुए तुम तक पहुंचने की जो कोशिश की थी, अचानक वह कोशिश दम तोड़ देती है। अचानक एहसास का मंजर ढलते हुए चांद की तरह डूबता है। अचानक एहसास का मंजर ढलते हुए चांद की तरह डूबता है। दिल कहता है ज़रा ठहरो, तसल्ली रखो, नाउमीदी अच्छी नहीं, एक किरण सूरज भी बनकर आ सकता है। तसल्ली रखो, नाउमीदी अच्छी नहीं, एक किरण सूरज भी बनकर आ सकता है। धूप की उजाले की तरह महबूब का अक्स भी क्या पता साफ नज़र आने लगे। तुम उसे देखो, वो तुम्हें देखे, दोनों एक दूसरे को देखे और भरोसे का पूरा आसमान तुम दोनों की चाहत को सलाम करने लगे। तुम उसे देखो, वो तुम्हें देखे, दोनों एक दूसरे को देखे और भरोसे का पूरा आसमान तुम दोनों की चाहत को सलाम करने लगे। जुस्तजू बन जाए पैगाम, कशिश बन जाए सदा, फिर क्या चाहत में आ जाएगी रंगत। कुदरत बोल उठेगी जियो, जी भर के जियो। जिंदगी की डायरी। ज़िंदगी की डायरी में सब कुछ लिखना चाहा तुम्हारा भी नाम। ज़िंदगी की डायरी में सब कुछ लिखना चाहा तुम्हारा भी नाम। ज़िंदगी की डायरी में पन्ना दर पन्ना भरता चला गया, तुम्हारी यादों के सारे अफसाने रहे पर तुम नहीं। ज़िंदगी की डायरी में दिल का एक पन्ना खाली रहा। ज़िंदगी की डायरी में दिल का एक पन्ना खाली रहा, जिसमें एक भी हर्फ नहीं उग पाया था, वो तुम ही तुम थे।
वो खालीपन और सादगी हमारी और तुम्हारी बेपनाह चाहत भरी सच्चाई थी, लेकिन पास न होने का दंश आज भी झेल रहा हूँ। ये भी हमारी तुम्हारी चाहत की तरह सच्चाई है कि डायरी डायरी नहीं होती है, वो आपका आमाल होती। आमाल की किताब से कुछ नहीं मिटता, पत्थर की लकीरें कौन मिटा सकता है। डायरी के शब्द नसीब के आखर होते हैं और ज़िंदगी की डायरी जब मुक़द्दर बन जाती है तो फिर यादों के सिवाय कुछ नहीं बचता। एक याद ही तो तुम्हारी बची है, वैसे उस यादों के सिवाय मेरे पास कुछ है भी नहीं, कुछ रखना भी तो नहीं चाहता। जानते हो क्यों? क्योंकि अच्छी यादें ही ज़िंदगी है, बाकी सब कुछ बेकार। जिनके पास यादें नहीं होती और नहीं डायरी होती, उनकी ज़िंदगी नहीं होती। वो हालात का एक ऐसा रूप होता है जिसमें सिर्फ समझौता होता है और कुछ नहीं। संसार बना तो जीवन भी बना, जीवन में या तो युद्ध होता है या प्यार। संसार बना तो जीवन भी बना, जीवन में या तो युद्ध होता है ये प्यार। जो योद्धा होते हैं या जो प्रेमी, उन्हीं की कहानी बनती है यह दुनिया। जो योद्धा होते हैं या जो प्रेमी, उन्हीं की कहानी बनती है ये दुनिया। बाकी नायक के किरदार और उसके अभिनय के ज़रूरी हिस्से हैं। बाकी नायक के किरदार और उसके अभिनय के ज़रूरी हिस्से हैं। इसलिए योद्धा की डायरी होती है, यह डायरी प्रेमी की होती है। जीवन की डायरी कुछ और नहीं है, ये देश काल का इतिहास है। इतिहास बनो, इतिहास बनाओ, यादों को ताज़ा रखो, मरने मत दो। यही यादें तुम्हें ज़िंदा रखती हैं, मरने नहीं देती सदियों सदियों तक। तुझे चाहूँ कि ना चाहूँ, तुझे चाहूँ या कि ना चाहूँ, जब भी चाहा तुझे तो तू रेत बन मुट्ठी से फिसल गई। तुझे चाहूँ या कि ना चाहूँ, जब भी चाहा तुझे तू रेत बन मुट्ठी से फिसल गई। आँखों में बसाया तो आंसू बन निकल गई, ख्वाबों में लाया तो नींद बनकर टूट गई। तुझे चाहूँ कि न चाहूँ, जब भी चाहा तुझे तू वक्त बनकर गुजर गई। आई भी जो कभी तू तो जाड़ों की धूप की मानिंद, पूस की आग की मानिंद, ईद के चांद की मानिंद। तुझे चाहूँ कि न चाहूँ, जब भी चाहा तुझे तू वक्त बनकर गुजर गई। आई भी जो कभी तू तो जाड़े की धूप की मानिंद, पूस की आग की मानिंद, ईद के चांद की मानिंद। सोचता हूँ कि तुझे चाहूँ कि न चाहूँ, जब भी महसूस किया तुझे तू हवा बन गई, तू फिज़ा बन गई। मैं सिर्फ महसूस करता रहा तुझे। जब भी चाहा तुझे पकड़ना, तू छुई मुई की तरह सिकुड़ती चली गई। जब भी महसूस किया तुझे तू हवा बन गई, तू फिज़ा बन गई। मैं सिर्फ महसूस करता रहा तुझे। सोचता हूँ मैं कि तुझे चाहूँ कि न चाहूँ। जब भी चाहा तुझे तू सरहद बन गई, कहीं ठहर कर एक हद बन गई। तू अब भी मेरी धड़कनों में धड़कती है, सीने में दबी होती है एक मलाल बनकर। कई बार तुझे पुकारता हूँ तेरा नाम लेकर, कई बार खुद पर तरस खाता हूँ। कई बार तुझे पुकारता हूँ तेरा नाम लेकर, कई बार खुद पर तरस खाता हूँ। सोचता हूँ कि मैं तुझे चाहूँ कि न चाहूँ, जब भी चाहा तुझे तू हकीकत से फसाना बन गई। सोचता हूँ कि तुझे चाहूँ कि न चाहूँ, जब भी चाहा तुझे तू रेत बन मुट्ठी से फिसल गई। आँखों में बसाया तो आंसू बनकर निकल गई, ख्वाबों में लगाया तो नींद बनकर टूट गई। तुझे चाहूँ कि न चाहूँ, जब भी चाहा तुझे तो वक्त बनकर गुजर गई। आई भी जो कभी तू तो जाड़े की धूप की मानिंद, पूस की आग की मानिंद, ईद के चांद की मानिंद। सोचता हूँ कि तुझे चाहूँ कि न चाहूँ, जब भी चाहा तुझे पकड़ना, तू छुई मुई की तरह सिकुड़ती चली गई। जब भी महसूस किया तुझे तू हवा बन गई, तू फिज़ा बन गई। मैं सिर्फ महसूस करता रहा तुझे। सोचता हूँ मैं कि तुझे चाहूँ कि न चाहूँ, जब भी चाहा तुझे तू सरहद बन गई, कभी ठहर कर एक हद बन गई। तू अब भी मेरी धड़कनों में धड़कती है, सीने में दबी होती है एक मलाल बनकर। तू अब भी मेरी धड़कनों में धड़कती है, सीने में दबी होती है एक मलाल बनकर। कई बार तुझे पुकारता हूँ तेरा नाम लेकर, कई बार खुद पे तरस खाता हूँ। सोचता हूँ कि मैं तुझे चाहूँ कि न चाहूँ, सोचता हूँ कि मैं तुझे चाहूँ कि न चाहूँ, जब भी चाहा तुझे तू हकीकत से फसाना बन गई। जब भी चाहा तुझे तू हकीकत से फसाना बन गई। सोचता हूँ कि तुझे चाहूँ कि न चाहूँ, सोचता हूँ कि तुझे चाहूँ कि न चाहूँ। और आखिरी कविता, ये वक्त नहीं है,
ये वक्त नहीं है तुमसे मिलने का जाने मन, ये वक्त नहीं है तुमसे मिलने का जाने मन, फिर कब मिलेंगे हम, यही सवाल तुम्हारे जहन में बार बार लगातार कौंध रहा होगा। ये वक्त नहीं है तुमसे मिलने का जाने मन, फिर कब मिलेंगे हम, यही सवाल तुम्हारे जहन में बार बार लगातार कौंध रहा होगा। मिले भी अगर तुमसे तो समझो वही बात करेंगे जो देश कर रहा है। मिले भी अगर तुमसे तो समझो वही बात करेंगे जो देश कर रहा है। तुम तो जानती हो हर आज़ादी कुर्बानी मांगती है, तुम तो जानती हो हर आज़ादी कुर्बानी मांगती है। आज देश फिर एक चौराहे पे खड़ा है, आज देश फिर एक चौराहे पे खड़ा है। इस बार गोरे नहीं, मुग़ल नहीं, तथाकथित राष्ट्रभक्त से लड़ाई है। जाहिर है सब कुछ आसान नहीं है। इस बार गोरे नहीं, मुग़ल नहीं, तथाकथित राष्ट्रभक्त से लड़ाई है। जाहिर है सब कुछ आसान नहीं। आसान कब था? जब गोरे थे। आसान तब था जब मुग़ल थे। आसान न तब था न अब है, हाँ हौसला तब था और अब है। इसी हौसले ने तो हिंदुस्तान को अब तक इंडिया बनने नहीं दिया है। हिंदुस्तान हिंदुस्तान ही रहेगा। टुकड़े टुकड़े गैंग का मुहावरा रचकर इसे जुमला बनाने वाले खुद राष्ट्रवाद और राष्ट्रभक्ति की आड़ में देश को टुकड़े टुकड़े करने की जिद में बड़ी चतुराई से तुले हुए हैं। टुकड़े टुकड़े गैंग का मुहावरा रचकर इसे जुमला बनाने वाले खुद राष्ट्रवाद और राष्ट्रभक्ति की आड़ में देश को टुकड़े टुकड़े करने की जिद में बड़ी चतुराई से तुले हुए हैं। उनके साथ वे सारे लोग हैं जिन्हें सत्ता से मलाई खानी है। उनके साथ वे सारे लोग हैं सत्ता की पीठ पर चढ़कर अपनी भूख मिटानी है। ऐसे लोगों ने देश की आज़ादी के दौर में भी ऐसा ही किया था। तुम सोचती होगी ये मैं तुम्हें क्या सुना रहा हूँ। सच जाने मन वतन का प्यार जाग गया है। कैसे वतन के लोगों को कैदी बनता देखूं, कैसे देश को तड़पता और तंग विचारों में कैद होता देखूं, कैसे देखूं संविधान का मजाक उड़ता, कैसे देखूं गांधी के साथ खिलवाड़, कैसे देखूं अम्बेडकर अबुल कलाम आज़ाद का उड़ता उपहास, कैसे भूल जाऊं वीर अब्दुल हमीद को, कैसे भूल जाऊं APJ अब्दुल कलाम को, कैसे भूल जाऊं भगत को, आज़ाद को, अशफाक को। क्या ये लोग विस्मित करने वाले हैं? बोलो न जाने मन। क्या ये लोग विस्मित करने वाले हैं? बोलो न जाने मन। जाने मन देश बचा तो अपना प्यार बच जाएगा। जाने मन देश बचा तो अपना प्यार बच जाएगा। तुम समझो ने देश बचा लिया तो अपना प्यार बचा लेंगे। पहले देश है फिर तुम हो। जाने मन तुम समझो ने देश बचा लिया तो अपना प्यार बचा लेंगे। पहले देश है फिर तुम हो। हिब्बुल वतनी निस्फुल ईमान। तुम्ही ने कभी कहा था मुझसे, मुझे याद है। हिब्बुल वतनी निस्फुल ईमान। तुम्ही ने कभी कहा था मुझसे, मुझे याद है। तुम्हारा कहा सब कुछ, तुम्हारा कहा सब कुछ, अभी तुम्हारा कहा वही याद कर रहा हूँ जो देश के काम आ सके। हाँ जाने मन, हाँ जाने मन। तो दोस्तों अभी आप प्रेम कविताओं से रूबरू हो रहे थे। उम्मीद है कि ये सारी प्रेम कविताएं आपके दिल पे छा गई होंगी और आपको इस कविताओं का रसास्वादन मिला होगा। और अगर आपको ये पसंद आता है तो इस तरह की चीज़ें आपके सामने और पेश की जाएगी। और फिर आपसे एक निवेदन है कि हमारे YouTube चैनल दूसरा मत को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अच्छा लगे तो अपने दोस्तों को भी शेयर करना न भूलें। इसी आरज़ू और इल्तिजा के साथ आपका दोस्त AR आज़ाद। धन्यवाद। हमारा नाम दूसरा मत है। सच होते हैं हमारे शब्द, न हम सरकार के विरोधी न विपक्ष के पक्षधर। हमारे लिए देश सब कुछ, जनमानस के लिए ही हमारे शब्द परखर।